festivals, including the very famous Ellora Festival, and also Sangeet Natak Academy also. But apart from that, what's most important is, and we all love her, is all the television shows that she has done, apart from films. You have seen her in films like Children of the Year, ABCD 2, Jurba 2, and the next film released on the 4th of August called Mulk. Abdul Dekhega is a fabulous dimension, beautiful actress, a wonderful person. Please welcome Prachi Shah. Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you, Sandip. Good evening. Namaskar. Pranam. Everybody here? Guruji. All my seniors. Thank you so much, Sandip, for this lovely introduction. It's truly a very, very special evening for me. Thank you for inviting me to host this colorful evening, because for me, I have looked up to this legend. बहुत खुशी हो रही है. Thank you very much for supporting, especially classical dance. मैं यहाँ पर खड़ी हूँ as a कथक नृत्यांगना first in the country. Well, सबसे पहले ना मुझे एक बहुत interesting सवाल पूछना है कि ये जो तिलक है, what is this तिलक? राज क्या है इसके पीछे? Well, everybody asked me that. आप लोगों ने बहुत बार इससे सवाल किया था. आज मैं बताता हूँ आपको इसका राज क्या है. राज is a legendary person. Raz is when I met the person, she put this to me, and from that day I was her son and she's my mother. And I would like to very proudly introduce you to her. Please, a huge round of applause, welcome my mother, the legendary Dr. Sonal Mansingh ji. Prachi, a question for you. How do you feel being here? First question. Bombay is where I was born. So Bombay is my, I was educated here. My first introduction to Bharatanatyam was here. Elphinstone College, Fellowship High School, Govalia Tank. And my elder sister is here. I'm the only black sheep who went away. And so coming back, I've been coming back to Bombay, but he has organized this wonderful function for which they have come. Thank you so much. And you asked, or I think your colleague asked, why have they missed out on my recent appointment? for aspirants like us, It's a great, I think, jaise kehte hai na, achhe din classical dance ke liye ab hai, for sure. Wider concept of civilization through Sanskriti. So, ye bahut zaruri hai samajhna ke I'm not just representing Indian dance per se, but I've been selected because of my multifarious interest and work.
अपनी सारी परिणाम दें। तो रुक्मिणी देवी को जिसको हम कहते हैं भारतीय कला, उसके प्रतिनिधि के रूप में नॉमिनेट किया। उसके कई वर्षों के बाद 1988 पंडित रविशंकर को नॉमिनेट किया फ्रॉम द फील्ड ऑफ म्यूजिक, और 2018 में सोनल मानसिंह को नॉमिनेट किया। तो आप देखिए कितना बड़ा फासला पड़ गया, और ये क्यों पड़ा? क्योंकि बॉलीवुड टुक ओवर। आपको पता है कि बॉलीवुड की कई हस्तियां नॉमिनेट होती रही। मैं आपको ये भी बताना चाहती हूँ इन रिप्लाई टू व्हाट यू वर सेइंग संदीप, माय एडवाइस टू डांसर्स, आई नेवर एडवाइस, मेरे में वो साहस नहीं है कि मैं किसी को एडवाइस करूं। और आज के जनरेशन एडवाइस नहीं लेती है, उनका अपना एक मन होता है। मैं आपको ये कह रही थी कि आपको जान के आश्चर्य होगा कि जब से अनाउंसमेंट हुआ तब से आज दोपहर की फ्लाइट लेके मैं पार्लियामेंट से सीधी एयरपोर्ट गई और यहाँ आई हूँ। आप आश्चर्य करेंगे, इंक्लूडिंग प्राइम मिनिस्टर मोदी, इतने सारे लोकसभा राज्यसभा के एमपीज ने आके कहा है, जया बच्चन जी भी राज्यसभा में मेरे से यूं बैठे हैं, शी इज फ्रॉम द समाजवादी पार्टी, आई एम नॉमिनेटेड, बहुत अच्छे से बात होती है, आपने मैं बैठे बिफोर कभी मेरी नहीं थी। सभी ने कहा है, जर्नलिस्ट ने सेंट्रल हॉल में बैठ के, वी एक्सपेक्ट समथिंग मोर फ्रॉम यू मैडम, आपसे हमारी बहुत उम्मीद है। क्या उम्मीद है? कि आप न केवल पार्टिसिपेट करेंगी, आप आएंगी, पार्टिसिपेट करेंगी, आप बोलेंगी। मैंने कहा मैं इसीलिए शायद मोदी जी ने मुझे, राष्ट्रपति जी ने बिठाया है, क्योंकि सभी कह रहे थे एम्बैरेसिंग, संकोच होता है सुन के, लेकिन आपको मैं इसलिए सुना रही हूँ नॉट एज अ कंप्लेन, कि जब आपके सर पे जिम्मेदारी दी जाती है, दैट टू अ नेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी, उसका वहन करना चाहिए। जो नहीं हुआ, कई बार नहीं हुआ, आप जानते हैं, गए नहीं, सेशंस में नहीं गए, होने नहीं, तो सर यहां तक कहा गया कि शोभायमान करने के लिए ये सीट नहीं है, ये सीट काम करने के लिए है। तो जिस क्षेत्र से आप लोग आते हैं, हम लोग आते हैं, उस क्षेत्र का के जो इश्यूज है, प्रॉब्लम्स है, क्या बात करनी है, वो आप करेंगे। एंड नॉट जस्ट इन, आपने कहा डांस, या डांस इज नॉट नाच गाना, आई एम सॉरी, इट्स नृत्य संगीत। और हमारे भारतवर्ष में एक ही देश है दुनिया में जहां शिव को नटराज कहा है, अभिनेता नहीं कहा, गीतराज नहीं कहा, वैद्यराज नहीं कहा, नेताराज नहीं कहा, नटराज कहा। इतना ऊंचा स्थान हमारी कलाओं को, विद्याओं को दिया गया है कि साहित्य संगीत कला विहीना साक्षात पशु पुच्छ विषाणहीना, बहुत बड़ी बड़ा एक सूत्र है। जिनको संगीत नृत्य साहित्य में तनिक भी इंटरेस्ट नहीं है, वो बिल्कुल लाइक एनिमल्स। फर्क इतना ही है कि सर पे सींग और पीछे पूंछ नहीं होती, बाकी दे आर लाइक पशु। यानी इतने नीचे उनको गिराकर हम देखते हैं, ये हमारी ट्रेडिशन है। जीवन में संगीत साहित्य रस, अच्छी बातें, मूल्य आदर्श का होना आवश्यक है, और ये आज सोशल मीडिया, आचार्य गूगल, उनको आचार्य गूगल कहते हैं, यस गूगल आचार्य, कुछ हुआ लेट्स गूगल इट, गूगल इट, ऐसे गूगल इट, गिगल इट, गैगल इट, बॉबल इट, व्हाट
So, मैं तो इतना ही कहूंगी, आप सभी से निवेदन करूंगी, विनती करूंगी कि कृपया बॉम्बे इज नॉट ओनली बॉलीवुड, इंडिया इज नॉट ओनली ग्लैमर एंड ग्लिट्स, इंडिया इज अ ह्यूज मिस्टीरियस लैंड. आज इतने लोग आ रहे हैं, पूछ रहे हैं, आज भी जहाँ पे एक एक महीने में आप बदलते हैं, गाड़ी बदलते हैं, मोबाइल बदलते हैं, पत्नी बदलते हैं, पति बदलते हैं, पता नहीं क्या क्या बदलते हैं, आज भी वो परंपरा चालू है. तो आपके जरिए थैंक यू संदीप फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी. थैंक यू वेरी मच. Well, now it's time to present the World Record Certification. Congratulations. No ceremony is complete without the cake cutting. Can I please have the cake here? संदीप जी और सोनल जी का सम्मान करने के लिए सेंटर लॉक सदित साहब, एवरीवन सेंटर लॉक. Thank you so much, everyone. Lovely being here. Thank you all of you. You danced so beautifully. Thank you, Manji. Thank you, everyone. Thanks for being here. Thank you. Kaiko? आज के दिन को, आज का दिन थोड़ा ज्यादा अच्छा है. हर रोज ही अच्छा होता है, आज थोड़ा ज्यादा अच्छा है. आनंद का विषय है. बिल्कुल, मेरा बहुत इच्छा थी कि सोनल मानसिंह जी का नाम वर्ल्ड बुक रिकॉर्ड में आए, बिकॉज आई स्ट्रांगली बिलीव कि वो हमारे देश की कल्चरल आइकॉन है और उनका नाम इसमें दर्ज होना चाहिए जरूर. समवन लाइक हर डिजर्व्स दिस ऑनर एंड समवन लाइक दिस एक्चुअली इज अ पार्ट ऑफ दिस ऑनर. और फॉर्चुनेटली मेरा कनेक्शन हुआ दिवाकर सर से, संतोष जी के साथ में, एंड आई एम सो ग्लैड दैट जब मैंने बोला सोनल मानसिंह जी नाम लिया, दे सेड ऑफ कोर्स यस, एंड इमीडिएटली इट हैपेंड. इसमें कुछ टाइम लगा इसको पूरा एक साथ आने के लिए, सबकी डेट्स मैच करने के लिए, बट आई एम सो ऑनर एंड प्रिविलेज कि आई एम अ पार्ट ऑफ दिस, आई एम ब्रिज बिटवीन दीज टू वंडरफुल पीपल, एंड थैंक यू सो मच फॉर मेकिंग अ पार्ट ऑफ दिस, एंड आई एम सो ऑनर्ड टुडे एंड सो ग्लैड दैट दिस हैज हैपेंड. थैंक यू. इट्स बिकॉज़ ऑफ यू. आई थिंक इट्स जस्ट बिकॉज़ ऑफ डांस डिजर्व्स इट, द कल्चर डिजर्व्स इट, और हमारी जो नृत्य है, हमारे यहाँ का संस्कृति है, इट डिजर्व्स टू बी पार्ट ऑफ वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स, एंड थ्रू हर आई थिंक दैट्स द बेस्ट वे. आ रहा है ना,
ऐसा है कि सही गलत का सवाल नहीं है, फर्क का सवाल है। और कुछ शब्दों का खेल है। पहले मैंने कहा कि नृत्य शब्द जो है वो हमारा बहुत ही सम्मानित शब्द है। नाच अलग चीज़ है। तो तरह तरह के विधाएं हैं, कोई ख़राब नहीं है, लेकिन वो जगह अदल बदल नहीं होनी चाहिए कि ये भी डांसर है और सोनल मानसिंह भी डांसर है, ऐसा नहीं है। वो अपनी जगह है, मैं अपनी जगह हूँ, वो बॉलीवुड अपनी जगह है, नृत्य अपनी जगह है, दोनों की परिपाटियाँ अलग हैं और शायद दोनों का जो एम है वो अलग है। नृत्य का एम है कि लोगों को उठाना, उदात्त बनाना, मन को शांति देना, कुछ अच्छी बात। अपने जो हैं तो वो तो अच्छे हैं। नहीं, नृत्य को लेकर नहीं होगा। मैंने पहले ही कहा कि मुझे नृत्य करने के लिए और इसकी वजह से नहीं लिया है। मैं कल्चर के बारे में मुझे उसकी चिंता है कि आज हम कल्चर किस तरीके से समझते हैं या नहीं समझते हैं, कहाँ गया वो। तो जो सारे प्रॉब्लम है, पॉपुलेशन इतनी बढ़ रही है, सोशल मीडिया है, एक एक मिनट में लोगों का ध्यान इधर उधर हो जाता है, यूट्यूब देखना है नहीं पसंद आया आगे चलो, टेलीविज़न नहीं पसंद आया आगे चलो, तो मन जो बहुत ही चंचल है, उस चंचल मन में आप कुछ अच्छी बात, ठहराव की बात, सौंदर्य की बात कैसे बताओगे कि भाई कीचड़ तो है, कमल भी तो उसी में से निकलता है। तो हम लोगों का काम है कमल को दिखाना। ये जीते हैं वो हार जीत वाला नहीं है ना, कि विचार लो कि मर्त्य हो, मर्त्य यानी मरने वाले, जो भी जन्मता है वो मरता है, मॉर्टल। विचार लो कि मर्त्य हो, न मृत्यु से डरो कभी, मरो परंतु यो मरो कि याद जो करें सभी। हुई न यो मृत्यु तो वृथा मरे वृथा जिए, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। तो ये भावना कि मेरा जीवन मात्र मेरे आनंद उपभोग के लिए नहीं है, समाज के लिए है, सभी प्राणी मात्र के लिए है, मैं क्या करूं जिससे कि किसी का भला हो, समाज का भला हो, मैं क्या सेवा दे सकूं, तो यही बात उसमें दर्शाई। वेल, जब भी मैं सोनल जी से मिला हूँ, आई थिंक दैट हैज़ बीन अ लर्निंग लेसन फॉर मी। मैंने उनका डांस फॉर्म नहीं सीखा मैंने, बट आई थिंक मैंने ज़िंदगी के बारे में सीखा है। दैट्स वॉट इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट, वो मुझे सिखाती हैं। दैट्स वाई आई कॉल माई मदर, बिकॉज जो माँ होती है वो इंसान को हर बात की शिक्षा देती है। अपार्ट फ्रॉम एजुकेशन, इट्स ऑल्सो अबाउट द कल्चर, इट्स ऑल्सो अबाउट द वैल्यूज़। आई थिंक दैट्स वॉट शी हैज़ टॉट मी, एंड आई विल नेवर फॉरगेट दैट। एवरी वर्ड दैट शी हैज़ स्पोकन टू मी हैज़ एच्ड मेमोरीज इन माई लाइफ एंड विल ऑलवेज रिमेन विथ मी। मैं हमेशा नहीं मिलता हूँ उनसे, शायद हमारी बात होती है कभी कभी, बट जब भी बात होती है आई थिंक दोज वर्ड्स रिमेन विद मी फॉर एवर, एंड आई ट्रूली कॉल हर माई मदर, बिकॉज आई एक्चुअली बिलीव इन दैट, बिकॉज व्हाट शी हैज टॉट मी नोबडी एल्स हैज एवर टॉट मी दैट। बाय द वे, आप ये ना समझो कि मैं बहुत सीरियस हूँ। माई सेंस ऑफ ह्यूमर इज नोटोरियस, और मुँह गंभीर होता है। मैं ऐसी बातें कहती हूँ कि लोग एक सेकेंड तो देखते मुझे और फिर इतना हंसते हैं। So I love life, I love ice cream, I love chocolates, I love traveling, I love jumping around, I love swimming,
ओशन में, लेक में, नदी में कूद पड़ती हूँ. आई लव पीपल. तो ऐसा ना समझना गलती से कि मैं मैंने तो बचपन से मेरी आइडल रही हैं. मेरे लिए बहुत बहुत ही इम्पोर्टेंट मेमोरेबल दिन रहा है. आई वुड लाइक टू थैंक संदीप फॉर इट. जैसे कि मैंने कहा कि मैं बेसिकली कथक नृत्यांगना हूँ और फिर अभिनेत्री हूँ. आई फील वेरी ब्लेस्ड कि मैंने दोनों आर्ट फॉर्म्स में जो कुछ भी कर पा रही हूँ और किया है. आई एम थैंकफुल टू माई गुरुज. बट लाइक सोनल मैम सेड कि हमारी जो भारतीय संस्कृति है इसे संभालने के लिए मेरी बहुत कोशिश रही है. मैं बहुत कॉन्शियसली सो कॉल्ड फिल्मी डांसेस से दूर रही हूँ क्योंकि मैं कथक नृत्यांगना हूँ. तो ऑफकोर्स फॉर मी इट्स अ ग्रेट ग्रेट फीलिंग टू हैव होस्टेड दिस इवनिंग फॉर अ लेजेंडरी पर्सनैलिटी लाइक सोनल मैम. सो विशिंग हर अगेन गिविंग हर लॉट्स ऑफ रिस्पेक्ट एंड वॉर्म रिगार्ड्स एंड विशिंग हर ऑल द वेरी बेस्ट एंड होपिंग कि वो हमारी जो भारतीय संस्कृति है इसे और भी उज्ज्वल बनाए. एक तो देयर्स नॉट इनफ वर्ड्स टू एक्सप्रेस व्हाट आई एम फीलिंग राइट नाउ. आई वाज टोटली स्पीचलेस जस्ट लुकिंग एट हर, लिसनिंग टू हर, एड्रेसिंग ऑल ऑफ अस. देयर्स सो मच टू लर्न एंड हर ह्यूमिलिटी, हर हम्बलनेस, द स्पार्क दैट शी यू नो रेडिएट्स व्हेन शी इज अराउंड. I mean, there's no words that one can actually describe. And as Prachi says, she's a trained dancer. I too have trained in Bharatnatyam, though even I belong to Bollywood. But I've always seen to it that I differentiate between, you know, I concentrate on my career as well as pursue my dancing too. Uma ma'am here also is such a wonderful person, and she is running Nalanda Institute. Her dances have performed so brilliantly today. I think this event has turned out to be quite a treat for all of us here. And thanks to Sandip, of course, a very dear friend of mine, who always sees to it that, you know, you meet so many different kind of people from different genres. I am truly blessed to be here today.